जो चोर गाड़ियां चुरा कर ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों के पाप का दिन होगा। चलिए देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की गई है। लगता है यही गाड़ी चोरी की गई है, लेकिन उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर रिमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर 2 सेकंड तक दबा कर रखिए, तो एक ऐसा जादू होगा जिसे अब आप भी कर सकते हैं। और देखो, इस गाड़ी का तो पापड़ बना दिया।